Good morning, class. Welcome to SS class. We'll continue with the sixth chapter from your SS textbook. And we'll start with the topic partition and unification of Germany. Right? Partition kaise hua? Aur fir jo hai, unification kaise hua? Theek hai? Germany was the main cause behind both the world wars. It faced humiliating defeat in World War II. All its state administration and economy collapsed completely. There was not a single large party left in the whole of the Germany that could rule the nation. ये हम लोगों ने previous paragraphs में भी पढ़ा कि Germany को बहुत बड़ा loss हुआ था. और लिटरली जर्मनी जो है वो उसकी इकोनॉमी जो है वो कोलैप्स हो गई. राइट? और जर्मनी को जो मतलब देयर वाज कोई सिंगल पार्टी नहीं थी जो एक्चुअली जर्मनी को एक नेशन की तरह रूल कर सके. इन एडिशन टू दैट देयर वाज फियर दैट जर्मनी वुड पोज थ्रेट टू द वर्ल्ड वंस अगेन. जर्मनी में कोई रूल करने के लिए तो नहीं था लेकिन कहीं ना कहीं एक डर भी था लोगों को क्योंकि जर्मनी में मिलिट्री पावर था. है ना? जर्मनी में क्या था? मिलिट्री पावर था. तो लोगों को ये डर था कि कभी भी जर्मनी जो है वो एज एन रूलर की तरह इमर्ज हो सकता है बिकॉज मिलिट्री पावर अगर उनका स्ट्रांग हो जाए तो वो रूलर की तरह जो है वो इमर्ज हो सकते हैं. Therefore, the defeat of Germany was. Therefore, the defeated Germany was divided into four administrative segments. So, ये जो Germany जो है, एक उसको divide कर दिया गया, and this was divided into four segments. कौन-कौन से four segments थे? The first was. The Soviet Red Army in the later phase of the war had captured eastern part of the Germany. अब ये जो Soviet Red Army जो था, right? क्योंकि World War II के later phase में आया था, तो उन्होंने eastern part of the Germany को capture किया था. Therefore, it was accepted that the eastern Germany would remain in their control. Whereas it was divided that America would control southwestern side of Germany. France would control its area near France, while Britain would control area of Germany bordering Belgium and Holland. Right? अब Soviet Red Army जो है, वो कौन से part को control करेगी? Germany के eastern part of Germany को control करेगी. और जो America जो है, it took control over southwestern side of Germany. ठीक है? France जो है, वो areas which were nearer, which were closer to France, उनको जो है control करेगी. और Britain जो है it would control the areas that is Belgium and Holland. ठीक है? तो इस तरह four segments में जो है Germany divide हो गया. America, France and Britain started thinking about certain alternative arrangements. Meanwhile, an atmosphere of distrust and doubt had already started between the two power blocks. America and other Western European countries established Federal Republic of Germany. This was administrated jointly by America, Britain and France. Ab ye jo Germany jo tha, ye jo divide ho chuka tha four segments mein. तो ये जो थ्री जो थे अमेरिका फ्रांस और ब्रिटेन ये लोग कुछ ना कुछ अरेंजमेंट्स कर रहे थे. एंड साइमल्टेनियसली उस टाइम पर जो रशिया था सोवियत यूनियन जो दूसरा पावर ब्लॉक था वो भी एक कहीं ना कहीं अरेंजमेंट्स कर रहा था सो एज टू कंट्रोल जर्मनी. तो ये एक नहीं डाउटफुल और डिस्ट्रस्ट का एटमोसफियर क्रिएट हो चुका था. तो इन तीनों ने मिलाकर दैट इज अमेरिका ब्रिटेन एंड फ्रांस जो थे इन्होंने जो एक फेडरल रिपब्लिक बनाया. फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी वाज एस्टैब्लिश्ड. राइट? और दूसरी साइड सोवियत यूनियन ने जो है ईस्ट जर्मनी को डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ ईस्ट जर्मनी बना दिया. अब ये जो फोर सेगमेंट्स जो है वो किस तरह डिवाइड हो गए?
एक साइड तीन हो गए, अमेरिका, फ्रांस एंड जर्मनी, और दूसरी साइड सोवियत यूनियन. सोवियत यूनियन ने ईस्ट जर्मनी को कौन सा नाम दे दिया? डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ ईस्ट जर्मनी, और इन लोगों ने नाम दिया फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी. Thus, after the war, the two independent German states came into existence. और ये जो four segments जो थे Germany के, they were divided into two. ठीक है? They were divided into two. That is, Federal Republic of Germany and another one was Democratic Republic of East Germany. ठीक है? Two independent German states came into existence, namely West Germany एंड ईस्ट जर्मनी. वेस्ट जर्मनी जो किसके अंडर में था? अमेरिका, ब्रिटेन एंड फ्रांस, जो डेमोक्रेटिक था. और ईस्ट जर्मनी जो सोवियत यूनियन के अंडर में आ रहा था वो था कम्युनिस्ट. ओके, एज जर्मनीज थ्री वेस्टर्न सेगमेंट्स वर यूनाइटेड, थ्री एडमिनिस्ट्रेटिव सेगमेंट्स ऑफ बर्लिन ऑल्सो यूनाइटेड. इन द रिएक्शन टू दिस, सोवियत यूनियन इन अप्रैल 1948 डिक्लेयर्ड बर्लिन ब्लॉकेड. This resulted into tremendous tension between the Soviet Union and the Western countries. Later on, a high and 48 kilometer long wall separating Western and Eastern Berlin was constructed. अब जब जर्मनी दो में डिवाइड हो गई थी, अब एक साइड तो कौन रूल कर रहा था? जो वेस्ट साइड वाला जर्मनी था, it was under the rule of America, France and Britain, right? और दूसरा जो था कम्युनिस्ट वाला वो जर्मनी है ना. अब यहाँ पर जब ये सेगमेंट्स डिवाइड हुए तो कहीं ना कहीं पे ये जो थ्री सेगमेंट्स वाला था, फ्रांस, ब्रिटेन एंड अमेरिका, राइट, इन लोगों ने जब देखा राइट कि ये जो डिवाइड हुआ, तो बर्लिन जो था उन्होंने भी अपना थ्री सेगमेंट्स ऑफ बर्लिन को यूनाइट कर दिया. मतलब ये जो बर्लिन जो थ्री में डिवाइडेड था उसको भी यूनाइट कर दिया है ना. पहले जर्मनी थ्री, अब सोवियत यूनियन में, यानी ईस्ट जर्मनी वाला, कम्युनिस्ट जर्मनी वाले को हटाकर आप सिर्फ वेस्ट डेमोक्रेटिक जर्मनी के बारे में सुनो. ठीक है, वो तीनों को डिवाइड कर दिया था ना एक में, तो उसी तरह थ्री सेगमेंट्स ऑफ बर्लिन जो थे वो भी एक में यूनाइटेड होने लगे. तो रशिया को जो है वो थोड़ा रिएक्शन उनका ऑपोजिट आ गया, अलग आ गया. क्यों? क्योंकि अब अगर यूनाइट होते जा रहे तीन तीन तीन, यानी वो पावर में आते जाएंगे, राइट. तो सोवियत यूनियन यानी रशिया ने 1948 में बर्लिन ब्लॉकेड डिक्लेयर किया, और उस टेंशन में सोवियत यूनियन और वेस्टर्न कंट्रीज ने क्या किया, बर्लिन की बहुत हाई और बहुत लॉन्ग वॉल बना दी बीच में, जिसने डिवाइड कर लिया बर्लिन को वेस्टर्न और ईस्टर्न साइड में. ठीक है, a long wall was constructed, right, which divided Berlin into two parts, Eastern Berlin and Western Berlin. The communist government tried to prevent thousands of East German citizens from jumping and entering into the free atmosphere of Western Germany. Many people lost their lives in doing so. After about 4 to 4.5 decades, Western Germany made an astonishing development. Experts consider this as German miracle. There was no remarkable change in economic condition of the East Germany. Eastern German communist government crushed all the hope of its people for political freedom and rapid economic development. अब आप ये ध्यान से देखना, जो West side था, ठीक है, वेस्ट जर्मनी जो है, जो किसके अंडर में था? अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, वेस्ट साइड, है ना, वो है ना जल्दी जल्दी डेवलप होने लगा. लोगों का लाइफस्टाइल वहां पर चेंज होने लगा, वहां पर लोगों को फ्रीडम मिलने लगा, राइट. और जो बर्लिन भी जो वेस्टर्न साइड वहां चीज, वहां पर भी ये सारी चीजें होने लगी. तो ये जो रशिया की साइड, राइट, जो ईस्ट था, ईस्टर्न जर्मनी किसके अंडर में था? सोवियत यूनियन के, है ना, सोवियत यूनियन के अंडर में जो था, जो यहाँ के लोग जो है वो देखते थे कि भाई हमारा ही रीजन है जर्मनी, तो वेस्ट साइड जो है डेवलप होता जा रहा है और ईस्ट साइड
हमारा जो साइड है वो ना डेवलप हो रहा है, इकोनॉमिक जो है मतलब हम लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी नहीं बढ़ रहा है। तो वो लोग कई बार क्या करने की कोशिश करते थे, ये वॉल जो है इतनी लंबी वाली वॉल, उसको जंप करके फ्री वाली वेस्टर्न जर्मनी में दे वांटेड टू गो। बट सोवियत यूनियन ने, कम्युनिस्ट पार्टी ने क्या किया, उनको अलाउ करती नहीं थी ये सारी चीजें करने के लिए। और क्योंकि द वॉल वॉज सो टॉल, सो लॉन्ग, सो हाई, राइट, तो मेनी ऑफ द पीपल हैड लॉस्ट देयर लाइव्स आल्सो। लेकिन ये जो डेवलपमेंट था, ये जो डेवलपमेंट था लोगों का डेवलपमेंट, वेस्टर्न साइड बहुत ज्यादा डेवलप होता जा रहा था और ईस्टर्न साइड जो है वो कहीं ना कहीं जो है बैकवर्ड रहता जा रहा था। सो व्हेन द पीपल ऑफ ईस्ट जर्मनी सॉ दैट हमारा इकोनॉमिक कंडीशन इज स्टिल नॉट इम्प्रूव्ड और वेस्ट जर्मनी जो है इतना अच्छा इम्प्रूव होता जा रहा है, जर्मन मिरेकल होता जा रहा है, सारा डेवलपमेंट होता जा रहा है, ईस्ट जर्मन कम्युनिस्ट गवर्नमेंट क्रश्ड ऑल द होप ऑफ इट्स पीपल फॉर पोलिटिकल फ्रीडम एंड रैपिड डेवलपमेंट। ईस्ट साइड का जो जर्मन का जो पॉलिटिक्स जो थी, गवर्नमेंट जो थी, वो लोगों के बारे में नहीं सोचती थी। वो क्या सोच रही थी कि हमारा एरिया मतलब इकोनॉमिक डेवलपमेंट कैसे हो। पॉलिटिकल फ्रीडम के बारे में नहीं सोचती थी, सोशल डेवलपमेंट के बारे में नहीं सोचती थी, लोगों के बारे में नहीं सोच रही थी ईस्ट जर्मनी, है ना, के बारे में नहीं सोच रही थी। लेकिन जो वेस्ट साइड के लोग थे, वेस्ट जर्मन के जो थे, राइट, वहां का जो गवर्नमेंट था वो लोगों के बारे में भी सोच रहा था, पॉलिटिकल फ्रीडम के बारे में भी सोच रहा था। सो टिल 1990 मेनी इंपॉर्टेंट एंड फार फेचिंग चेंजेस टुक प्लेस इन इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। Owing to many reasons, Cold War among superpowers also ended. These years witnessed cracks in their wise, impregnable Soviet Union. Ultimately, Soviet Union was disintegrated. और ये जो सारा commotion जो हो रहा था, लोगों को भी पता चल रहा था कि freedom कितना important है, तो कहीं ना कहीं ये जो Soviet Union जो है, जो power block जो था, वो भी धीरे धीरे क्या होने लगा, डिसइंटीग्रेट होने लगा, यानी डिवाइड होने लग गया। क्योंकि नाउ पीपल वर अवेयर, पीपल केम टू नो कि हाउ इम्पोर्टेंट इट इज टू बी फ्री, है ना। एज अ कॉन्सिक्वेंस ऑफ इट, 3 अक्टूबर 1990 बोथ जर्मनी यूनाइटेड। और ये जो पार्टीशन हो गया था जर्मनी का, ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी, एक साइड अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन का, और एक साइड जो है सोवियत यूनियन का, है ना, ये फिर से यूनाइट हो गए। और ये जो पूरा बर्लिन जो वॉल बनाई हुई थी, राइट, पीपल ब्रोक डाउन द जर्मन वॉल, राइट, ये जो पूरा इतना बड़ा हाई वॉल जो बनाई हुई थी उसको भी तोड़ दिया। तो अभी जो अपने टॉपिक था पार्टीशन, पहले पार्टीशन कैसे हुआ जर्मनी का, फिर वो यूनिफाइड, फिर से वापस से जो है यूनाइट कैसे हो गया, which was a symbol of German division. People considered demolition of Berlin Wall as a end of Cold War era and celebrated the occasion wholeheartedly. Today, unified Germany has turned out to be the strongest economic power in Europe. So, ye jo pehle 4 mein divided thi Germany, phir dheere dheere 2 mein divide ho gayi, West aur East Germany. वेस्ट जर्मनी जो थी, वहां के लोग जो है उनको बहुत ज्यादा फ्रीडम मिलता था, इकोनॉमिकली तो वो डेवलप थे लेकिन पॉलिटिकली भी वो जो है डेवलप होते जा रहे थे। ये ईस्ट जर्मनी जो कम्युनिस्ट जो थी, वहां पे कोई डेवलपमेंट ही लोगों का नहीं हो रहा था। तो लोगों ने जब देखा तो दे वॉन्टेड टू गो टूवर्ड्स वेस्ट जर्मनी, विच वॉज नॉट पॉसिबल, है ना। तो ये यहाँ पर जो पूरा सोवियत यूनियन था, रशिया के अंडर में जो जर्मनी आ गया था, पूरा जो सोवियत यूनियन था वो भी धीरे धीरे डिवाइड होने लगा। बिकॉज पीपल स्टार्टेड द यू नो पीपल स्टार्टेड नोइंग दैट हाउ फ्रीडम, व्हाई फ्रीडम इज सो इम्पोर्टेंट एंड व्हाई वी वांट फ्रीडम, है ना। तो उसके कारण जो है फिर क्या हुआ, 3 अक्टूबर 1990 में ये पूरा जर्मनी जो है फिर से यूनाइट हो गया। वो जो बर्लिन वॉल जो थी इतनी बड़ी, जो जर्मनी को डिवाइड किए हुए थे ईस्ट और वेस्ट में, उसको तोड़ दिया गया। And now Germany turned out to be the strongest economic power in Europe. ठीक है,
Now this is the this paragraph का explanation. इतना सबको समझ में आ गया है? Now next is disintegration of Soviet Union, right? During the last decade of the 20th century, Soviet Union's Prime Minister Mikhail Gorbachev's liberal policy led to the disintegration of Soviet Union, that is Russia. अब जो उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर थे सोवियत यूनियन के प्राइम मिनिस्टर मिखाइल गॉर्बचेव, ठीक है, उनकी जो लिबरल पॉलिसी थी, दैट मींस कि टू फ्रीडम, फ्री वाला, ठीक है, लिबरल पॉलिसी जो थी उसके कारण क्या हुआ, सोवियत यूनियन को डिवाइड कर दिया गया. पीसफुल डिसइंटीग्रेशन ऑफ सोवियत यूनियन इज कंसिडर्ड एज अपोक मेकिंग इन द इंटरनेशनल पॉलिटिक्स. अब ये जो डिवाइड हुआ सोवियत यूनियन, बहुत पीसफुली डिवाइड हुआ, ऐसे कोई झगड़े करके, कोई कॉन्फ्लिक्ट्स या फाइट्स होकर वो डिवाइड नहीं हुआ था. जो प्राइम मिनिस्टर थे सोवियत यूनियन के मिखाइल, उन्होंने बहुत ही पीसफुली जो है वो सोवियत यूनियन को डिसइंटीग्रेट किया. मिखाइल गॉर्बचेव बिकेम द प्राइम मिनिस्टर फ्रॉम अ सोशलिस्टिक साइड ऑन 11th March 1989. He had a liberal attitude. Russia had progressed tremendously in the field of science and technology. They also had acquired capability to compete with superpowers like America. Mr. Mikhail jo the, wo prime minister kab bane the? 11th March 1989 mein, jab ye Soviet Union jo tha wo socialist side par hai na. Ab that time he had a liberal attitude, matlab unka jo पॉइंट ऑफ व्यू था, उनका जो थिंकिंग था, उनका जो पॉलिटिकल जो एटीट्यूड था वो बहुत लिबरल था, फ्री था, राइट. और उस टाइम पे रशिया ने बहुत ही ज्यादा प्रोग्रेस किया था इन द फील्ड ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, दैट इज वाई वो इतने बड़े सुपर पावर्स अमेरिका के सामने जो है वो कम्पीट कर पाए थे, है ना. गॉर्बचेव अडॉप्टेड टू पॉलिसी, ग्लासनोस्ट एंड two policies were glasnost and perestroika, that is, in this way Gorbachev introduced economic and political reforms in the place of single-handed communist rule. jo ye communist rule tha russia ka, ki one man's rule, right, jo main bolunga wahi hoga, right, wo jo communist rule tha usko hata kar unhone economic and politically reforms kiye, राइट. और ये टू पॉलिसीज जो है उन्होंने अडॉप्ट की. तो नाउ लेट अस सी क्यू टू पॉलिसीज में क्या किया. द स्ट्रॉन्ग होल्ड ऑफ कम्युनिस्ट पार्टी, द सोवियत ब्यूरोक्रेसी एंड द रेड आर्मी स्टार्टेड वीकनिंग. अब ये जो पूरी जो कम्युनिस्ट पार्टी थी, ये जो रेड आर्मी थी, ये भी धीरे धीरे, क्योंकि नेचुरली कम्युनिस्ट पार्टी में देखो अगर वन मैन रूल होता है ना, तो इट इज लाइक यू नो वन मैन रूल में जो मैं बोलूंगा वो ही होगा, उसमें टीम वर्क नहीं हो पाता, राइट. तो कहीं ना कहीं यू नो उस टाइम ऐसे वन मैन में क्या होता है कि अंदर ही अंदर जो टीम होती है, राइट, वो क्या हो जाती है, वीक पड़ जाती है. तो यही हुआ था सोवियत यूनियन में. इन 1990 प्रोसेस ऑफ डिसइंटीग्रेशन ऑफ सोवियत यूनियन बिगैन टूवर्ड्स द एंड. आउट ऑफ 15 स्टेट 14 स्टेट्स बिकेम इंडिपेंडेंट एंड डिसइंटीग्रेशन ऑफ सोवियत यूनियन केम टू एन एंड इन दिसंबर 1991. और फिर 1990 से ये सोवियत यूनियन जो है, क्योंकि वीक पड़ने लगे, लोग अपना अपना फ्रीडम मांगने लग गए सारे स्टेट्स, तो 15 स्टेट्स में से 14 स्टेट्स इंडिपेंडेंट हो गए थे, राइट. और दिसंबर 1991 तक सारे स्टेट्स जर्मनी, सारी स्टेट्स सोवियत यूनियन के, रशिया के जो थे वो क्या हो गए, फ्री हो गए, इंडिपेंडेंट हो गए, ठीक है. इन दिस वे सोवियत यूनियन जो है वो डिसइंटीग्रेट होकर फ्री हो गई, सारे स्टेट्स उनके फ्री हो गए. इज इट क्लियर टिल हियर?